So guys, welcome to very first video of the YouTube channel and we start from the heart क्योंकि वो हमारा बहुत important organ होता है हमारा बॉडी का। तो guys, welcome to the caffeinated scholars। अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो पे आए हो तो इसका मतलब आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे भी आए हो। तो बी द फर्स्ट इनिशियल मेंबर्स ऑफ दी अवर चैनल एंड लेट्स स्टार्ट विद द हार्ट एनाटोमी। ऑर्गन की एनाटोमी को जानने के लिए सबसे पहले हमें स्टार्ट करना होता है उसके लोकेशन से कि वो कहाँ लोकेटेड रहता है। तो जो अपना हार्ट है वो अपनी थोरैक्स कैविटी, अब थोरैक्स कैविटी किसको बोलते हैं? ये अपना जो नेक और बेली बटन के बीच का जो पार्ट होता है इसको हम थोरैक्स कैविटी बोलते हैं। तो वो थोरैक्स कैविटी में होता है। थोरैक्स कैविटी में लेकिन कहाँ? तो बिहाइंड द रिब केज एंड लंग्स। तो ये जो हमारी जो रिब्स होती है वो उसको हम रिब केज बोलते हैं जो अपने लंग्स को प्रोटेक्ट करता है। और उनके पीछे मतलब फिर जो लंग्स होता है और रिच केज होता है उनके पीछे लोकेटेड होता है। तो कौन सी साइड लोकेटेड होता है? तो स्लाइटली टू द लेफ्ट ऑफ द सेंटर ऑफ योर बॉडी। तो अपना बॉडी का जो सेंटर है उसको स्लाइटली लेफ्ट, यहाँ पे अगर आपको मिरर इफेक्ट लिखेगी फोटो में इसीलिए थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन सिंपल थिंग आप ये एरो फॉलो कीजिए। ये जो है ये हमारा सेंटर पॉइंट है उसको स्लाइटली लेफ्ट की ओर तरफ होता है। योर हार्ट इज अबाउट योर चेस्ट, मतलब जैसे हम किसी को मुक्का मारने जाते हैं और अपना हाथ का जो शेप रहता है उस शेप का मतलब उस साइज का अपना हार्ट होता है। तो ये पर्टिकुलर लोकेशन हो गया अपने हार्ट का। अब गाइस हार्ट का लोकेशन जान लिया तो हार्ट का मेन काम क्या होता है? हार्ट का मेन काम होता है ब्लड सर्कुलेशन करना। तो वो ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है? द हार्ट पम्प्स ब्लड टू द लंग्स वेयर इट इज ऑक्सीजनेटेड एंड देन पम्प्स दैट ब्लड टू द रेस्ट ऑफ द बॉडी। मतलब जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में आता है वो हार्ट पंप करता है हमारे लंग्स में, और लंग्स में से वापिस वो ब्लड ऑक्सीजनेटेड होकर हार्ट में आता है लेफ्ट साइड के चैम्बर्स में, और वहां से पूरे बॉडी में पंप होता है। This done to the four major vessels that takes blood into the heart and pumps it out of the heart through the following route। मतलब ये जो काम होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में भेजना, लंग्स में से आया हुआ ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे बॉडी में भेजना, वो प्रॉपर चार वेसल्स की जो मेजर चार वेसल्स है वहां पे होता है। तो वो चार मेजर वेसल्स कौन सी है? तो ये हो गई, देखो, वेना केवा, pulmonary veins, pulmonary arteries and aorta। तो ब्लड फ्रॉम द बॉडी एंटर्स द हार्ट थ्रू द वेना केवा। जो बॉडी में से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है वो हमारे हार्ट में एंटर होता है वेना केवा के थ्रू एंटर होता है, मतलब यहाँ से ये एंटर होता है। ब्लड इज पम्प्ड थ्रू द राइट साइड ऑफ द हार्ट एंड देन टू द लंग्स थ्रू द पल्मोनरी वेन्स। यहाँ पे एक मेजर हमारा एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे हार्ट के कौन से साइड के चैम्बर में रहते हैं? तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे हार्ट के राइट साइड में चैम्बर, राइट साइड के चैम्बर्स में प्लेस होते हैं जहां से ब्लड ऑक्सीजनेटेड होने के लिए लंग्स में फोर्स किया जाता है। तो वो कौन से कहाँ से किया जाता है? तो पल्मोनरी वेन्स के थ्रू वो कहा किया जाता है, पंप किया जाता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिटर्न्स टू द लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट थ्रू द पल्मोनरी आर्टरी। यहाँ पे हमारा एक दूसरा एमसीक्यू भी बन सकता है कि हमारे हार्ट के कौन से साइड के चेंबर में ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है? तो ऑलवेज टेक द लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड के चेंबर में हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है और वो ब्लड आर्टरीज के थ्रू आता है, तो इट्स कॉल्ड द पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, फिर एंड देन कम टू द रेस्ट ऑफ द बॉडी वाया अरोटा। तो जो अभी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, लंग्स के ब्लड ऑक्सीजनेटेड होके हार्ट के राइट लेफ्ट साइड के चैम्बर में आ गया, तो वहां से अरोटा के थ्रू पूरी बॉडी में उसका सर्कुलेशन होगा। तो ये टोटल ब्लड सर्कुलेशन होता है अपने हार्ट में। ओके, मैंने आपको ये सब बता तो दिया अभी अपने हार्ट में राइट साइड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और लेफ्ट साइड ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, लेकिन वो इस चैम्बर को बोलते क्या है, कौन से चैम्बर है, तो उसके बारे में नेक्स्ट स्टेप है द चैम्बर्स ऑफ द हार्ट। तो अपने हार्ट में टोटल चार चैम्बर्स अवेलेबल है, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। द हार्ट इज डिवाइडेड इनटू लेफ्ट एंड राइट चैम्बर्स बाय द सेप्टम। जो बीच का भाग होता है जो दोनों चैम्बर्स को डिफरेंट करते हैं, राइट साइड के और लेफ्ट साइड के चैम्बर्स को, उसको बोलते हैं चैम्बर, सेप्टम। ईच साइड ऑफ द हार्ट डिवाइडेड इनटू एट्रियम एंड वेंट्रिकल। तो एट्रियम जो होता है जो अपना टॉप का पार्ट होता है उसको हम एट्रियम बोलते हैं, और लोअर पार्ट बॉटम पार्ट होता है उसको हम वेंट्रिकल्स बोलते हैं। तो ये टोटल चार चैम्बर्स हो गए अपने हार्ट के, राइट एट्रियम एंड वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम एंड वेंट्रिकल, और उसके बीच में जो कैविटी होती है जो इन दोनों को डिवाइड करते हैं उसको हम सेप्टम बोलते हैं। तो वाल्स ऑफ द हार्ट। तो अभी जो अपने चारों चैम्बर हो गए, ये जो हमने प्रीवियस स्लाइड में देखे, राइट एट्रियम एंड वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम एंड वेंट्रिकल, इन चारों चैम्बर्स को
डिवाइड करते हैं वाल्व्स। तो इन चारों चैम्बर्स के बीच में होते हैं वाल्व्स। तो वाल्व्स कौन से होते हैं? तो द चैम्बर्स ऑफ द हार्ट आर सेपरेटेड बाय द फॉलोइंग वाल्व्स: एंट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स, ट्राइकस्पाइड वाल्व्स एंड माइट्रल वाल्व्स। सो एंट्रियोवेंट्रिकल वाल्व्स, जो ये हमारे एंट्रियम, जो हमने बात की है, एट्रियम एंड वेंट्रिकल, इन दोनों को मिला के नाम बनता है एंटीरियो वेंट्रिकल वाल्व्स। वहां पे यहाँ पे हमारा ट्राइकस्पाइड वाल्व होता है। ये ट्राइकस्पाइड वाल्व टोटल 3 फ्लैप्स में ओपन होता है। सिमिलर वाल्व माइट्रल वाल्व्स, ये सेपरेट दी लेफ्ट एंट्रियम। तो ट्राइकस्पाइड वाल्व होता है, वो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल को एक दूसरे से डिवाइड करता है। जो माइट्रल वाल्व्स होते हैं वो टोटल 2 फ्लैप्स में खुलते हैं। जो ट्राइकस्पाइड वाल्व 3 फ्लैप्स में खुलते हैं, इसलिए उसका नाम है ट्राइकस्पाइड वाल्व। जो माइट्रल वाल्व्स है वो बाइकस्पाइड वाल्व भी बोलते हैं, क्योंकि उनका 2 ही फ्लैप होता है। ठीक है। वो कहाँ पे होते हैं? लेफ्ट एट्रियम एंड वेंट्रिकल के बीच में होते हैं। और यहाँ पे है सेमिल्यूनर वाल्व्स, एरोटिक वाल्व्स, जो हमारे एरोटा को ओपन करते हैं, जहां से ब्लड हमारा टोटल फुल बॉडी में फ्लो होता है। और पल्मोनिक वाल्व, द सेपरेट द राइट वेंट्रिकल फ्रॉम द पल्मोनरी आर्टरी। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, शरीर में सिर्फ कौन सी एक आर्टरी है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करते हैं? तो इट्स अ पल्मोनरी आर्टरी, द ओनली आर्टरी इन द होल बॉडी विच कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये सारे तो हो गए वाल्व और ये सब हार्ट के। तो जब हार्ट सिस्टोलिक होता है, डिस्टोलिक मतलब जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है और रिलीज होता है, तो एक साउंड आती है जिसको हम बोलते हैं लब डब साउंड। लब, जिसको S1, डब जिसको S2। लब साउंड तब आती है जब हार्ट सिस्टोल पोजीशन में, मतलब कॉन्ट्रेक्शन उसका रिलीज होता है, तब सिस्टोल स्टेज कहते हैं उसको। और जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उसको हम डायस्टोल स्टेज कहते हैं। तो जब ये दोनों जो सिस्टोल और डायस्टोल होता है विदिन अ मिली सेकेंड, तो उसको हम हार्ट बीट की तरह सुनते हैं। उसका साउंड होता है लब एंड डम। सो दिस इज द होल सिंपल एनाटॉमी ऑफ दैट। इसको आप एज अ नोट्स भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको इसकी नोट्स चाहिए तो हमें कमेंट में जरूर बताइए। आपको कमेंट्स में हम लिंक भेज देंगे जहाँ पे आपको इसकी नोट्स मिल जाएगी। अभी हार्ट का पूरा डिटेल्स में आएगा। हार्ट में पर्टिकुलर मसल्स भी होते हैं जो हार्ट को कॉन्ट्रैक्शन करने के लिए हेल्प करते हैं। वो हमने इसमें इंक्लूड नहीं किया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपके लिए। तो उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट डाउन। अगर आपको नोट्स चाहिए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और आपको नेक्स्ट कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। थैंक यू।